अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं ज़िशान और उम्मीद करता हूं आप सब खैर वाफियत से होंगे। वो अक्सर वो काजे करते हैं कि रात के टाइम का पानी जो है ना अपने बर्ड का नहीं निकालते। तो हमारी कोशिश ये होती है कि हम जो है ना रात को इनका पानी निकाल लें मगरिब के बाद, ताकि हमारे बर्ड बीमार ना हो। तो ठंड पड़ रही है, सर्दी पड़ रही है, तो इस वजह से हमें रात का जो पानी इनका निकालना पड़ता है। मगरिब के बाद हमें इनका पानी निकालना होता है लाजमी। तो दोस्तों मकसद ये है कि मेरे कुछ प्यारे दोस्त जो होते हैं वो जो है ना पानी नहीं निकालते, जिनकी वजह से उनके बर्ड्स बीमार हो जाते हैं। क्योंकि ठंड है तो सुबह सुबह उठकर वो जो ही बर्ड्स पहले पानी ही पीते हैं, जिसकी वजह से उन्हें नमूनिया होने का खतरा होता है और वो बीमार हो जाते हैं और उन्हें ठंड आ जाती है। इससे मोटालिटी का बहुत ज़्यादा इशूज़ आते हैं बर्ड्स में। तो दोस्तों एक तो ये है कि हमें चाहिए कि हमें रात का पानी इनका निकालना चाहिए, ठीक है। और सुबह सुबह इनको ताज़ा पानी देना चाहिए ताकि ये बर्ड ताज़ा पानी पिएँ और बीमारी से बचें। तो मेरा जो एक्सपीरियंस है इसका ये है कि मैंने पानी जब से निकाला तो मेरे बर्ड्स कभी बीमार नहीं हुए, ठीक है दोस्तों। आप ये इस तरह करें कि आप अपना रात का पानी निकाल दिया करें और सुबह नीम गर्म में पानी प्रोवाइड करें। और दूसरे नंबर में मेरे दोस्तों ये है कि हम आज का जो है मेरा आज संडे है, तो आज मैं अपने बर्ड्स के जो पॉट्स हैं पानी के और खाने पीने के जो बर्तन हैं इनकी सफाई कर रहे हैं। और क्योंकि करनी चाहिए हर जो ना हफ्ते बाद हमें इनकी ये जो के पॉट्स हैं पानी के और इनके जो बर्तन हैं दाने के उनको हमें साफ़ करना चाहिए, ताकि हमारे बर्ड इनके जो जर्म होते हैं जरासीम होते हैं इनके अंदर उनसे पाक साफ रहें। तो दोस्तों चलते हैं अपने जो मगरिब बाद सारे पोट्स निकाले थे पानी के, और अब आपसे शेयर करते हैं कि इसे धोकर हमने धूप लगवानी है। धूप लगवा कर फिर हमने इसमें पानी जो नीम गर्म पानी डालकर फिर अपने बर्ड्स को प्रोवाइड करेंगे, वो भी आपसे शेयर करेंगे। और उसके बाद जो हमारा जो मकसद है ये कि हमने दाना निकालना है का सारा, उनका दाना अलग एक बर्तन में डालेंगे। और दूसरे नंबर पर ये कि जो दाने वाले बर्तन हैं उनके हम उनको धूप लगवाएंगे। धूप लगवाने के बाद हम उनको दाना प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें आप शेयर करते हैं इंशाल्लाह ताला।
उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो दोस्तों आपको पसंद आई होगी। और छोटी सी रिक्वेस्ट अपने दोस्तों से ये है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। अगली वीडियो तक के लिए इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।